ಅನ್ಯೋನ್ಯಾಭಾವಭೇದತಃ ಪ್ರಾಗಭಾವಸುತ ಧ್ವಂಸೋ ಅಪ್ಯತ್ಯಂತಾಭಾವ ಏವಚ ಏವಂ ತ್ರೈವಿಧ್ಯಮಾಪನ್ನ ಸಂಸರ್ಗಾಭಾವ ಇಷ್ಯತೆ. ಅಭಾವಸ್ತು ದ್ವಿಧಾ ತೋ ಕಿಂತು ಜೋ ಹೇ ಯೇ ಜೋ ಅಭಾವ ನಾಮಕ ಪದಾರ್ಥ ಹೇ ಕಿಂತು ಕ್ಯೂ ಕರ್ ರಹೇ ಕಿ ವಿಶೇಷಣ ಪದಾರ್ಥ ಅನಂತತ ಇಸೆ ಪೂರ್ವ ಕ್ಯಾ ಥಾ ವಿಶೇಷ ವೋ ಅನಂತ ಉಸ್ಕೆ ಸಮಾನ ಅಭಾವ ಕೋ ಭೀ ಅನಂತ ಆಪ್ ನ ಸಮಝೆ ಇಸೆ ಕಹತೆ ಕಿಂತು ಅಭಾವ ಜೋ ಹೇ ದೋ ಹೀ ಪ್ರಕಾರ ಕೆ ಹೇ ಕೌನ್ ಸೇ ಹೇ ಸಂಸರ್ಗ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾಭಾವ ಭೇದತ ಸಂಸರ್ಗಾಭಾವ ಔರ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾಭಾವ ನಾಮ ಸೇ ದೋ ಪ್ರಕಾರ ಕಾ ಹೈ ಔರ್ ಸಂಸಾರ ಕಾ ಅಭಾವ ಪುನಃ ತೀನ್ ಪ್ರಕಾರ ಕಾ ಹೈ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಕಾ ಭೇದ ನಹೀ ಹೈ ಔರ್ ಅಂತರ್ ಫರಕ್ ನಹೀ ಹೈ ವೋ ಏಕ ಹೀ ಹೈ ಅದೇ ಉಸ್ಕಾ ಭೇದ ಕಾ ವರ್ಣನ ನಹೀ ಆತಾ ಕಿ ಸಂಸರ್ಗ ಭಾವ ನಾಮ ಕಾ ಜೋ ಅಭಾವ ಹೈ ವೋ ತೀನ್ ಹೈ ಪ್ರಾಗ ಅಭಾವ ತಥಾ ಧ್ವಂಸ ಪ್ರಾಗ ಅಭಾವ ಪ್ರಧ್ವಂಸ ಭಾವ ಔರ್ ಅತ್ಯಂತ ಭಾವ ಏವ ಚ ಔರ್ ಅತ್ಯಂತ ಭಾವ ಏವಂ ಇಸ್ ಪ್ರಕಾರ ಸೇ ಸಂಸರ್ಗಾಭಾವ ಜೊ ಹೇ ತ್ರೈವಿಧ್ಯಂ ಆಪನ್ನ ಇಷ್ಯತೆ ತೀನ್ ಪ್ರಕಾರ ಕೋ ಪ್ರಾಪ್ತ ಹುವೆ ಜೊ ಹೇ ಸಂಸರ್ಗಾಭಾವ ಹೀ ನ್ಯಾಯ ಮತ ಮೇ ಇಷ್ಟ ಹೈ ಅಭಾವಂ ವಿಭಜತೆ ಅಭಾವ ವಿಭಾಜನ್ ಕರ್ಕೆ ವರ್ಣನ ಕರ್ ರಹೇ ಅಭಾವಸ್ತಿತಿ ಅಭಾವತ್ತಂ ದ್ರವ್ಯಾದಿ ಷಟ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯಾಭಾವತ್ವಾಂ ಅಭಾವತ್ವ ಲಕ್ಷಣ ಕ್ಯಾ ಹೈ ದ್ರವ್ಯಾದಿ ಷಟ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವತ್ವ ಹೀ ಇಸ್ಕಾ ಲಕ್ಷಣ ದ್ರವ್ಯಾದಿ ಛೇ ಕಾ ಭಿನ್ನ ಛೇ ಸೇ ಭಿನ್ನ ಜೊ ಹೈ ವೋ ಅಭಾವ ದೆನ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಅಭಾವ ಅಭಾವ ಕಾ ಲಕ್ಷಣ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಆಪ್ ಲಕ್ಷಣ ಕೆ ಅಂತರ್ಗತ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಶಬ್ದ ಕಾ ಪ್ರಯೋಗ ಕರ್ ದಿಯಾ ಯೇ ಆತ್ಮ ಷಡ್ ದೋಷ ಹೈ ಖುದ್ ಹಮ್ ಅಭಾವ ಕೋ ಜಾನ್ತೇ ನಹೀ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಫಿರ್ ಅಭಾವ ವಿಶೇಷ ಹಮ್ ಕೈಸೆ ಜಾನೆಂಗೆ ಅಭಾವ ಹೀ ಹಮ್ ನಹೀ ಜಾನ್ ರಹೇ ಉಸ್ಕಾ ಲಕ್ಷಣ ಹಮ್ ಕರ್ ರಹೇ ಅಭಾವ ಕೋ ಜಾನ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಔರ್ ಸೋ ಲಕ್ಷಣ ಮೇ ಆಪ್ನೆ ಕ್ಯಾ ಪ್ರಯೋಗ ಕರ್ ದಿಯಾ ಅಭಾವ ವಿಶೇಷ ಕಾ ನಾಮ ಪ್ರಯೋಗ ಕರ್ ದಿಯಾ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ದ್ರವ್ಯಾದಿ ಷಟ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಕಹ ದಿಯಾ ತೋ ಇಸ್ಕೋ ಆತ್ಮ ಇಸರೇ ದೋಷ ಕಾ ಸ್ವ ಕಾ ಜ್ಞಾನ ಕೆ ಲಿಯೆ ಸ್ವ ಕಿ ಅಪೇಕ್ಷಾ ಹೋ ಸ್ವ ವಿಶೇಷ ಕಾ ಅಪೇಕ್ಷಾ ಹೋ ಅಭಾವ ಕಾ ಜ್ಞಾನ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಸ್ವ ವಿಶೇಷ ಕ್ಯಾ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಅಭಾವ ಕಾ ಜ್ಞಾನ ಕಿ ಅಪೇಕ್ಷಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೊ ಜಾನೆ ಬಿನಾ ನಹೀ ಪರ ಲಕ್ಷಣ ಸಮ ಘಟಾ ಹೀ ನಹೀ ಪಾಯೆಂಗೆ ಕಹೀಂ ಭೀ ಆತ್ಮ ಸರೇ ದೋಷ ಹೈ ಔರ್ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಕಾ ಲಕ್ಷಣ ಕ್ಯಾ ಹೈ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಕಾ ಲಕ್ಷಣ ಕ್ಯಾ ಹೈ ತಾಜಾತ್ ಸಂಬಂಧ ವಚನ ಕೃತ ಅಭಾವತ್ವಂ ಮನೆ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಅಭಾವ ಲಕ್ಷಣ ಮೇ ಅಭಾವ ಶಬ್ದ ಆಯಾ ಔರ್ ಅಭಾವ ಕಾ ಲಕ್ಷಣ ಮೇ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಶಬ್ದ ಆ ಗಯಾ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಸರ ದೋಷ ಭೀ ಹೋ ಗಯಾ ಇದೇ ವಾಸ್ತವ ಲಕ್ಷಣ ಠೀಕ ನಹೀ ಕ್ಯಾ ಲಕ್ಷಣ ಠೀಕ ಹೈ ತೋ ಕುಛ ಲೋಗ್ ಕಹೆಂಗೆ ನಯ ಪದ ಜನ ಪ್ರತೀತಿ ವಿಷಯತ್ವಂ ಅಭಾವತ್ವಂ ನಯ ಪದ ಸೇ ಜೋ ಪ್ರತೀತಿ ಹೋಗಿ ಜೋ ಜ್ಞಾನ ಆಪ್ಕೆ ಬುದ್ಧಿ ಮೇ ಜೋ ಹೈ ಪ್ರಸ್ಫುಟಿತ ಹೋತಾ ಹೈ ಸಾರ ಜ್ಞಾನ ಕಾ ವಿಷಯ ಕಾ ನಾಮ ಅಭಾವ ಯೇ ಭೀ ಕಹನಾ ಠೀಕ ನಹೀ ಬನ್ತಾ ನಯ ಪದ ಜನ್ಯ ಪ್ರತಿ ವಿಷಯತ್ವ ಮೇ ಭೀ ದೋಷ ಆಯೇಗಾ ತಾವ ಕಹೆಂಗೆ ಭಾವ ಭಿನ್ನತ್ವ ಜೋ ಭಾವ ಸೇ ಭಿನ್ನ ಹೈ ಉಸ್ಕಾ ನಾಮ ಅಭಾವ ಹೈ ಜೋ ಭಾವ ಭಿನ್ನ ಭಿನ್ನ ಕರ್ ದಿಯಾ ಹೈ ಫಿರ್ ವಹಾಂ ದೋಷ ಆ ಗಯಾ ಜೋ ಭಿನ್ನ ಕಾ ಅರ್ಥ ನಹೀ ಹೈ ಕ್ಯೋಂಕಿ ಮತ ಮೇ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವ ಹೋಗಾ ಫಿರ್ ಭಾವ ಭಿನ್ನತ್ವ ಮೇಲೆ ಭಾವ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಭಾವತ್ವ ಫಿರ್ ವಹಿ ಆತ್ಮ ಅನ್ಯೋನ್ಯ ಹೆಸರು ದೋಷ ಆ ಜಾಯೆಂಗೆ ಫಿರ್ ಅಂತ ಮೇಲೆ ಲೌಟೆಂಗೆ ಯಹೀ ಠೀಕ್ ಹೈ ಫಿರ್ ನಯ ಪದ ಪ್ರತಿಜನ್ಯ ವಿಷಯತ್ವ ಅಭಾವ ಇದೆ ಯಾ ಶುರು ಕರ್ರೆ ಟೀಕಾ ದೇ ಕ್ಯಾ ಭಾವ ಸ್ವಿಧ ಅಭಾವ ಮನೆ ನಯ ಪದ ಜನ್ಯ ಪ್ರತಿ ವಿಷಯ ಅಭಾವ ಅಥವಾ ಪ್ರತ್ಯುಯಿ ಜ್ಞಾನ ಸಾಪೇಕ್ಷ ಜ್ಞಾನ ವಿಷಯತ್ವ ಅಭಾವ ಪ್ರತ್ಯುಯಿ ಜ್ಞಾನಕ್ಕೆ ಸಾಪೇಕ್ಷ ಜ್ಞಾನ ಕಾ ವಿಷಯ ಪ್ರತಿಯೋಗಿ ಜ್ಞಾನಾದಿ ನಮ್ಮನೆ ಘಟ ಜ್ಞಾನ ನಾ ಹೋ ತಬ ಘಟ ಅಭಾವ ಜ್ಞಾನ ಕ್ಯಾ ಹೋಗಾ ಆಪ್ ಘಟ ಕ್ಯಾ ಯಹೀ ನಹೀ ಜಾನ್ತೆ ಹೈ ತೋ ಘಟ ಅಭಾವ ಕೈಸೆ ಜಾನೋಗೆ ಜೇ ಘಟ ಜ್ಞಾನಾಧೀನ ಹೈ ಘಟ ಅಭಾವ ಜ್ಞಾನ ತಾರ ಜ್ಞಾನ ಕಾ ವಿಷಯ ಕೌನ್ ಹೈ ಅಭಾವ ಇದೆ ಕದೆ ಪ್ರತಿಯೋಗಿ ಜ್ಞಾನ
सापेक्ष ज्ञान विषयत्म अभाव से दो में से एक लक्षण आप ग्रहण कर सकते हैं। सतु द्विधा, वह दो प्रकार का है। अट्ठावन प्रश्न नीचे चल रहा है। द्वि प्रकार के चरित्र द्वितम अपेक्षा बुद्धिजन्य विषयता एवं। द्वित्व क्या है वास्तव में? अपेक्षा बुद्धिजन्य विषय होता है। एकम एकम एकार्थ अपेक्षा का अधीन है द्वित्व संख्या। यदि आपको एक में एकम ज्ञान हुआ और दूसरे में एकम ज्ञान नहीं हुआ, दोनों मिलाकर उसे द्वित्व की व्याप्ति आप नहीं कर। द्वित्व संख्या से हमेशा व्यासिज्य वृत्ति धर्म माना गया। एक वृत्ति धर्म नहीं हो सकता है। एकम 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 करके अनेकों में देखा हो एकत्व को लेकर के द्वित्व व्यवहार किया जाता है। किशन का कहना है ये जो द्वित्व है अपेक्षा बुद्धिजन्य विषय होता है। अनेन अभावत्म संसर्ग अभावादि द्व्यंतरत्व व्याप्यमिति व्याप्य लाभो बोध्य। यत्र यत्र अभावत्म तत्र संसर्गाभावादि दो प्रकरण आदि द्वि दो प्रकार के में से अन्य अन्य तत्व का नाम अभाव। दो में से अन्य तत्व, दो में से जो भी एक होगा उसको अभाव कहते हैं। प्रतियोगी अनधिकरणे देशादो अभाव कश्चित प्रत्यक्ष सिद्धः। हमेशा ही प्रतियोगी का अनधिकरण देश विशेष में ही, प्रतियोगी का अधिकरण मुद्दा जो देश विशेष है उसी में ही प्रकृति होता है, की बात नहीं। इसलिए प्रतियोगी अनधिकरण प्रतियोगी क्या है? जैसे घटाभाव का प्रतियोगी घट, घट का अधिकरण में अभाव प्रसिद्ध नहीं हो सकता ना। जहां घट है वहां घटाभाव थोड़ा अनुभव में आएगा। इसे प्रतियोगी का अनधिकरण देश विशेष माने घट का अनधिकरण जब भूतला देश विशेष हो वही घटाभाव का ज्ञान होता है। जब प्रतियोगी अनधिकरण देश आदो अभाव कश्चित, अभाव नाम का कोई चीज यह प्रत्यक्ष सिद्ध है, इसलिए इसको अनुमान जिस पदार्थ को सिद्ध करने की जरूरत नहीं है। अलग अलग पदार्थ है जो समवाय पदार्थ सिद्ध नहीं था, आपको अनुमान करना पड़ा। विशिष्ट बुद्धि कश्चित संबंध विषय ऐसे कहकर आपको अनुमान सिद्ध करना पड़ा। वैसे अनुमान से सिद्ध करने की जरूरत नहीं है कि अभाव नाम पदार्थ प्रतियोगी अधिकरण देश विशेष में अत्यंत प्रसिद्ध है। प्रकार संसर्ग इत्यादि संसर्ग चन्योनिश्चित केवल अभाव सच असौ भेद तस्मादिति। पंचम ऐसे सिर्फ प्रत्यय हुआ या संसर्ग अभाव अन्योन्य अभाव भेदात ऐसा अर्थ किया जाए। एवं त्रैविध्यम ईश्वर त्रैविध्यम जो अगला अंतिम पाद में यहाँ उसमें भी समझना आपन प्राप्त। अब नीचे जाइए द्रव्यादि षटक अन्योन्य भावत्तम इति। अत्र द्रव्यादि नाम षटकाः स्वार्थ क प्रत्ययेन षड् रूपा। स्वार्थी क प्रत्यय षटक का मतलब छ प्रकार है, बने ना छ है जो द्रव्यादि छ है स्वार्थी क प्रत्यय। ये अन्योन्य भाव द्रव्य का अन्योन्य भाव, गुण का अन्योन्य भाव, कर्म का अन्योन्य भाव, सामान्य का अन्योन्य भाव, विशेष का अन्योन्य भाव और समवाय का अन्योन्य भाव, पूरे छह का अन्योन्य भाव जिसमें है उसका नाम अभाव। तो द्रव्यत्वाद्यवच्छिन्न प्रतियोगिता भेद शक वत्तमिति या द्रव्यत्वाच्छिन्न प्रतियोगिता भेद पुणत्वाच्छिन्न प्रतियोगिता भेद ऐसे छह भेद होंगे। भेद कूट भेद षटक, भेद षटक जिसमें है षटकत्व जिसमें जाए उसका नाम अभाव हो जाएगा। इन्हें लक्षण गड़बड़ हो जाएगा। क्यों? एक पंक्तिया देखिए एतस्य अभाव लक्षणस्य अन्योन्य अभावात्मक अभाव अपेक्षितत्वात् आत्माश्रय दोषः। इस लक्षण में अन्योन्य अभाव शब्द आ गया है और अन्योन्य अभाव शब्द को जानने के लिए पहले हमें अभाव क्या है समझना पड़ेगा कि अभाव विशेष का नाम अन्योन्य भाव है और अभाव का हम लक्षण कर रहे हैं
अभी वो समझ ही नहीं पाए पूरे, तो कैसे हम उसको घटा पाएंगे यहाँ। इसलिए आत्मार्थ दोष है। आत्माशर किसको कहते हैं? स्वच्छ स्वापेक्षा या आत्माशरित्वात् स्वज्यक्तिकत्वम आत्माशरित्वम ये भी कर, स्व के प्रति स्व का ही विशेष ज्ञान अपेक्षा हो जाए उसको कहते आत्माश्रय। और स्व के लिए दूसरे का और दूसरे के लिए पहले का जरूरत पड़ जाए वो अन्योन्य स्वज्यक्तिकत्वम अन्योन्याश्रयत्वम ये लक्षण होता है। वो भी यहाँ घटाएंगे देखिए अभी। एवं अग्रे अन्योन्य भाव लक्षणम, यानी आपने अन्योन्य भाव का लक्षण क्या किया? आधार संबंध आवचन प्रतियोगिता अभावत्व की वक्तव्य ये आप कहोगे। तत्र अभावस्य प्रविष्टता, उस अन्योन्य अभाव का लक्षण में अभाव शब्द है और अभाव का लक्षण में अन्योन्य भाव शब्द है, अतएव क्या हो गया? कहते हैं इसलिए अपेक्षितत्वाद प्रविष्टत्वाद अन्योन्य आश्रय दोषः। इसीलिए क्या लक्षण बनाया फिर? अतो नयत्त बोध का पदजन्य प्रतीति विषयत्वम इति लक्षण वक्तव्यम, ये अर्थ उचित। नयत्त बोध का जो पद है, नय मने निषेध तदर्थक जो पद प्रयोग हो, जैसे घटो नास्ति अस्मिन् भूतले घटो नास्ति, ऐसा आपने प्रयोग कर दिया। एतादृश पदजन्य प्रतीति इसे ज्ञान हुआ, उस ज्ञान का विषय क्या है? अभाव, ये निर्णय हो गया लक्षण। एवं अग्रे भी इस दृष्टि आगे संबंधों को भी समझना चाहिए। अच्छा, अत्र आगे देखिए, अत्र संसर्ग शब्द आदात्म्य अतिरिक्त संबंध पर संसर्ग करते किसको? संसर्ग भाव अन्योन्य भाव भेद आता ना, उसका नीचे संसर्ग किसको कहा जाता है? तादात्म्य से भिन्न संबंध को, तादात्म्य अतिरिक्त संबंध पर, क्योंकि अन्योन्य शब्द का अर्थ होता है तादात्म्य संबंध पर। अन्योन्य माने तादात्म्य, एक ही अर्थ है। संसर्गेण अभाव अन्योन्येन च अभाव इति संसर्ग भाव अन्योन्य भाव, ऐसे तृतीय तत्पुर समास करना है। संसर्गस्य अभाव नहीं, अन्योन्यस्य अभाव अर्थ नहीं लेने का, ऐसे समास नहीं करना, इसे जान के बता रहे। संसर्गेन यो अभाव प्रतीयते स संसर्ग अभाव, माने संबंध विशेष को लेकर के हमें अभाव प्रतीत होने का नाम संसर्ग अभाव होता है। और जब ताजा संबंध से प्रतीत होने लग जाए तो अभाव, उसका नाम अन्योन्य अभाव हो जाएगा। इसे संसर्गेन अभाव अन्योन्येन च अभाव इति संसर्ग अभाव अन्योन्य भाव से समाप्त किया गया। अवचिन्न प्रत्यागत्वम तृतीयार्थ, यार तृतीय का अर्थ क्या है? तत्त्वतः अवचिन्न प्रतियोगिता, संसर्ग अवचिन्न प्रतियोगिता और ताजात्म्य अवचिन्न प्रतियोगिता तथा च ताजात्म अतिरिक्त संबंध अवचिन्न प्रतियोगिता हो जाएगा अभाव संसर्ग अभाव, और तय संबंध अवचिन्न प्रतियोगिता हो जाएगा अभाव अन्योन्य भाव इत्यर्थः। अब वापस आगे जाइए, बाकी सब स्पष्ट है, देख लेना। संसर्गेति मूल में पृष्ठ 60 में संसर्ग भाव अन्योन्य भाव भेदार्थ इत्यर्थ, इसकी भी टीका हम लोगों ने भी देख लिया। अन्योन्य भाव से एक विधत्वात्, अन्योन्य भाव क्या है? एक ही प्रकार का होने के कारण से उसका भी विभागों का वर्णन नहीं किया गया। तद विभाग अभाव, तद विभाग का अभाव होने से संसर्ग भाव विभजते, संसर्ग भाव का विभागों को वर्णन कर रहे हैं। प्राग भाव इत्यादि संसर्ग भावत्तम अन्योन्य भाव भिन्ना भावत्तम, संसर्ग भाव किसको कहते हैं? अन्योन्य भाव से भिन्न का नाम संसर्ग भाव है। और अन्योन्य भाव का लक्षण में इसलिए संसर्ग जोड़ेंगे नहीं तो लक्षण समझ में आ जाएगा। अन्योन्य भाव से जो भिन्न है वो संसर्ग भाव, और संसर्ग भाव क्या है? आपने लक्षण जो किया है उसको लेंगे तो अन्योन्य सर्दोष हो जाएगा। अन्योन्य भाव के भिन्न का नाम संसर्ग भाव है, और अन्योन्य भाव का लक्षण क्या है? वहां संसर्ग से देना नहीं, और क्या किया? इसलिए ताजा संबंध आचरण का भाव कह दिया, तब अन्योन्य आत्माचर्य कोई दोष नहीं आएगा।
अन्योन्य भाव का लक्षण में संसर्ग की अपेक्षा नहीं है, लेकिन संसर्ग का भाव को समझने के लिए अन्योन्य की अपेक्षा है, तो आप कोई दोष नहीं देगा। अन्योन्य भावत्म काजल संबंधावचन प्रत्यय का भावत्म जी, और बाकी तीन भावों का नाम अपने जो बनाया उनका लक्षण क्या है, प्राग भाव प्रध्वंस भाव, कदे विनाश भावत्म प्राग भावत्म जन्य भावत्म ध्वंसत्वमिति। विनाशी जो अभाव है, जिस अभाव का नाश हो जाए उस अभाव को कहेंगे हम प्राग भाव, और जो जन्य अभाव है, जो अभाव उत्पन्न होता है उसका नाश नहीं होता, उत्पन्न हुआ उसका नाश नहीं होगा, उसका नाम प्रध्वंस भाव है। कि प्राग अभाव है ना, जैसे मिट्टी में अभी घड़ा बनाया नहीं है, तब वहां जो मिट्टी में जो घड़े का भाव दिख रहा है उसका नाम उन्होंने रखा प्राग भाव, और वह प्राग भाव ध्वंस हो जाता है। जैसे मिट्टी में घड़ा बन गया, अब घड़े उस मिट्टी में प्राग भाव नहीं रहा, मैंने प्राग भाव नष्ट हो गया, इसे विनाशी अभाव का नाम प्राग भाव। और जन्य है, जैसे प्रध्वंस भाव पैदा होता है, प्राग भाव पैदा नहीं हुआ, मिट्टी में कब से घट का प्राग भाव कोई जानता है क्या? जब मिट्टी है तब मिट्टी का प्राग भाव है, जब प्राग भाव जन्य नहीं होता किंतु विनाश हो जाएगा। और प्रध्वंस भाव ठीक उल्टा है, ये पैदा होगा जरूर किंतु उसका नाश नहीं कर सकते। जैसे घड़ा है, घड़े को डंडा मार दिया, घट का ध्वंस हो गया, जैसे प्रध्वंस भाव घट का प्रध्वंस पैदा तो हुआ, और ध्वंस का ध्वंस करो, ध्वंस का ध्वंस हो नहीं सकता, ध्वंस हो ही गया उसका फिर ध्वंस क्या होगा? आप कपाल को तोड़ेंगे तो कपाल का ध्वंस हुआ ना, घट ध्वंस नहीं है। इसलिए कहते हैं ध्वंस कैसा है, जन्य अभाव है किंतु विनाश नहीं होता, और प्राग भाव अजन्य अभाव होता हुआ नाश होता है, ये दोनों का लक्षण है। थोड़ा तो टीका में जाइए, अच्छा संसर्ग भावत्म अन्योन भाव भिन्न भावत्म उसकी टीका, संसर्ग भाव से अन्योन भिन्न सृष्टि अभावत्म लक्षण, लक्षण क्या होगा, अन्योन्याभाव भिन्नत्व सति अभावत्तम, पांचवी पंक्ति है पृष्ठ 60 में। अन्योन्य भाव अतिव्याप्ति वर्ण है अनुभिन्नत्व सति दिया, और घटाधि में अतिव्याप्ति वर्ण करने के लिए अभावत्तम का, क्योंकि अन्योन्य भाव से भिन्न क्या है, संसार पूरा अन्योन्य भाव से भिन्न है, द्रव्यादि भी क्या है अन्योन्य भाव से भिन्न पदार्थ है, इसी अन्योन्य भिन्नत्व इतने लक्षण रखेंगे, चला जाएगा लक्षण कहाँ, घटाधियों में द्रव्यादियों में, और निवारण करने के लिए का अभावत्व विशेष दे दिया। अरे अभावत्व इतना ही कहेंगे तो अन्य अन्य भाव में लक्षण चला जाएगा, कर रहे थे संसार का अभाव का लक्षण अभाव तो अन्य अन्य भाव में भी है, इसे अन्य अन्य भिन्न प्रति विशेषण दिया गया, ये दोनों शब्द इसलिए आवश्यक हो गया। अन्य अन्य भाव भिन्न प्रति इतर भेदीय प्रतियोगिता अवच्छेदकम अन्य अन्य भावत्म न तय संबंध अवच्छिन्न प्रति निरूपित अनियोगितारूपम तस्य अन्योन्य अभाव व्यक्ति भेदेन भिन्नत्वा। यहां पर विचार करना है, आप अन्योन्य भाव भिन्नत्व का, तो अन्योन्य भाव का अवच्छेद क्या होगा, कि कोई भी विषय विशेषण हो प्रकार हो अवच्छेद के बिना तो होगा नहीं, चाहे विशेष हो चाहे प्रकार हो चाहे संसर्ग हो, हम अवच्छेद जानेंगे निर्णय कर सके पदार्थ का स्वरूप को, वस्तु के स्वरूप को। अन्योन्य भाव का अवच्छेद क्या होगा, यही जो अन्योन्य भाव का लक्षण में आए हो तादात संबंध कोई अवच्छेद कर दोगे, और अतार संबंध हर एक अनियोगी अलग अलग है, हर एक अनियोगी प्रतियोगी अलग अलग हो जाएंगे, अनियोगिता रूप और प्रतियोगिता रूप मानेंगे वो तो अनंत हो जाएगा, वो गौरव हो जाएगा अवच्छेद। इसे इनका कहना है हम अवच्छेद बदलेंगे, यहाँ पर जो अन्योन्य भाव भिन्न स्थिति यहाँ पर भेदीय जो प्रतियोगिता अवच्छेद माने अन्योन्य भाव का जो प्रतियोगी है उसका जो अवच्छेद हम क्या लेंगे, छेदकम अन्योन्य भावत्म न
साधा संबंधावच्छिन्न प्रतियोगिता निरूपित अनियोगिता रूपम। अवच्छेद क्या लेना है? अन्योन्य भावत्व ही लेना सीधे। कार्य संबंधावच्छिन्न प्रतियोगिता निरूपित अनियोगिता रूप नहीं लेना। क्यों? तस्य अन्योन्य भाव व्यक्ति व्यक्ति भेदेना, अन्योन्य भाव रूपा व्यक्ति भेद से उनके प्रतियोगी भी अलग अलग हुआ। जैसे घटक पटो न मटप घटो न, हर एक का क्या है प्रतियोगी अलग अलग हो जाएगा। अन्योन्य भाव जितने प्रतियोगी होंगे उनका अनियोगी भी अलग अलग हो सकता है कि नहीं? जितने अनियोगी फिर अनियोगिता भिन्न हो जाएंगे, प्रतियोगी में तो प्रतियोगिता भिन्न होगा, अनंत संख्या हो जाएगा, वरिष्ठ नहीं है। भिन्नत्वाद एक एक अन्योन्य भावत्तावच्छिन्न प्रतियोगिता का भेदवर्त पर अन्योन्य भावे अतिव्याप्ति आपत्ति है। अनेक होकर के अनेक अन्योन्य भाव होगा, फिर यहाँ भी अन्योन्य भाव कूट का भिन्नत्व संसार का भाव का लक्षण लेना पड़ जाएगा, यह महान गौरवकारी है। इसीलिए हम कहते किंतु सकल अन्योन्य भाव साधारण अखंडोपाधि रूप अन्योन्य भावत्व, क्या अन्योन्य भाव तो कोई जाति नहीं है, क्योंकि अभाव कोई वस्तु ही नहीं तो उस जाति कहां से आएगा। इसलिए अखंडोपाधि मान्य, जैसे आकाश में आकाशत्व तो जाति नहीं वस्तु होते हुए भी, और अभाव तो वस्तु है नहीं, किसी तो जाति तो हो नहीं सकती, अति में अखंडोपाधि मान लेंगे। अखंडोपाधि क्या है? अन्योन्य भावत्व। इसे अन्योन्य भावत्तावच्छिन्न प्रतियोगिता का अन्योन्य भाव भिन्नत्म संसर्गा भावत्व में लक्षण बन जाता है। अर्थवैत्यासुलुचि का विस्तार है, छोड़ के आगे देखिए। नीचे तादात्म्य अन्योन्य भाव से अन्य भावात्मक लक्षण निर्वक्ति तादात्म्य थी। तादात्मिक कहते किसको? यहाँ देखिए बहुत सुंदर व्युत्पत्ति किया तादात्म्य का, नीचे से साधारण पंक्ति ऊपर। सत्य मने पदार्थस्य, आत्मा मने स्वरूपम यस्य इति तदात्मा, तद मने पदार्थ वो वस्तु, उसका आत्मा मने स्वरूप, उसको तदात्मा, तस्य आत्मा इति तदात्मा। और तदात्मनो भाव, भाव अर्थ में छह प्रत्यय कर दिया, आत्मनो तदात्मनो भाव इति तादात्म्यम मने अभेद इत्यर्थः। स्व का स्व में, स्वस्वरूप का स्व में ग्रहण करना, मैंने पर्वत स्वरूप को पर्वत में ग्रहण कर लिया, उसको कहते हैं अभेद। स्व में स्व को ग्रहण करना, स्व को अन्य में ग्रहण करना भेद हो जाता है, अत्र स्व में स्व को ग्रहण करना अभेद कर दिया। तादृश संबंधावच्छिन्न, तादृश साधन संबंधावच्छिन्न प्रतियोगिता यस्य स, उसका नाम अन्योन्य भाव होता है। एतादृश भाव अन्योन्य भाव। अगला प्रश्न, पहला पंक्ति, वस्तुतस्तु अत्र तादात्म्यम न अभेद। तादात्म्य का अभेद लेना उचित नहीं, क्यों? अभेद में भी भेद प्रतियोगी बन गया ना। अभेद क्यों? न भेद इति अभेद, और लक्षण किसे कर रहे हैं? अन्योन्य भाव बने भेद का लक्षण कर रहे हैं, और भेद का लक्षण क्या कर दिया? अभेद संबंध आवच्छन, और भेद घटित हो गया। भेद को जानने के लिए लक्षण में भी भेद घटित शब्द का प्रयोग कर दोगे, लक्षणार्थ कैसे निर्णय होगा? इसीलिए अभेदत्तम तादात्म्यम अर्थ करना उचित नहीं। भेदत्तावच्छिन्न प्रतियोगिता अभाव रूपस्य व अतिव्याप्ति असंभव असंभव अन्यतर दोष ग्रस्तता, एक तो अतिव्याप्ति भी है और असंभव दोष भी ग्रस्त हो जाएगा। स्व के लिए स्व को शब्द का ज्ञान होना आवश्यक हो जाए, आत्मा आश्रय दोष आ जाएगा, अतः लक्षण ही असंभव दोष ग्रस्त हो जाएगा। तो क्या रहना फिर? अरे किंतु तादात्म्यम एकमात्र वृत्ति धर्म एव, आध्यात्म का क्या करेंगे? एकमात्र वृत्ति धर्म विशेष का नाम आध्यात्म, मान पर्वत में जो पर्वतत्व है वो पर्वत मात्र वृत्ति धर्म विशेष है, उसको लेकर के हम तादात्म कहेंगे। पर्वत पर्वत में इसीलिए तादात्म संबंध रहता है, और पर्वत में पर्वतत्व जाति समवाय संबंध, जाति लेंगे तो समवाय संबंध,
ये व्यवस्था उन्होंने दिया। धर्म में एकमात्र स्वप्रतिज्ञा संबंधों के आधार पर उसको छोड़िए, इतना समझ रहा है तादात्म्य करके हमें लेना है, एकमात्र धर्म को तादात्म्य कहो, तार धर्म रूपी संबंधावच्छिन्न प्रकृतिता का भाव बना अन्योन्य भाव है। प्राग भाव लक्षण माह विनाश अभावत्व विनाशित सती अभावत्व अत्यंत अभावादि प्रतिव्याप्ति निवारण करने के लिए विनाश शब्द दिया। विनाशित्व क्या है? ध्वंस प्रतियोगित्व, ध्वंस जो प्रतियोगी है जिसका ध्वंस हो जावे नहीं उसको प्राग भाव कहेंगे, घटाधियों में चला जाएगा, इसलिए आगे अभावत्व का ध्वंस प्रतियोगी होता हुआ जो अभाव तब घटाधि मिल जाएगा, प्राग भाव मिल जाएगा। घटाद अतिव्याप्त वारण आय अभावत्म स्वयं लिख दिया आगे, घटाद में अतिव्याप्त वारण करने के लिए अभावत्म, क्योंकि घटादि का भी क्या है ध्वंस होते हैं, ये ध्वंस का प्रतियोगी घटादि भी है, इसलिए प्रागभाव का भी ध्वंस होता है, घटादि का भी ध्वंस होता है। इसलिए यदि आप इतना ही कह देंगे कि भाई ध्वंस प्रतियोगी तम कह देंगे, घटादि जा रहा और घटादि क्या है भाव पदार्थ, अच्छा निर्माण करने के लिए क्या कहना पड़ेगा अभाव कह दो दोष गुरु, द्वंद प्रतियोगित्व सती अभावत्म इति प्राग भाव लक्षण है। और अब नीचे जाओ सीधे जन्य अभावत्म इति प्रद्वंसा भाव से लक्षण माह जन्य भाव जन्यत्व सती अभावत्म इत्यर्थ, इसमें भी अत्यंत अभाव व्याप्ति वारण करने के लिए जन्यत्व सती कहना पड़ा, और घटादि में पूर्व जाति व्यक्ति निवारण करने के लिए अभावत्म कहना चाहिए थी। अत्र इदं बोध्या ध्वंसत्वं प्रागभावत्वं च द्विविधं, एकं भावाभाव साधारणं द्वितीयं तु तद्व्यावृत्तम्। क्योंकि जो है ध्वंस कैसा है, भाव का भी ध्वंस होता है, अभाव का भी ध्वंस होता है, कौन क्या भाव का प्राग भाव का ध्वंस होता है कि नहीं होता है, इसे प्रध्वंसा भाव नाम का चीज का प्रतियोगी भाव भी होता है अभाव भी होता है, लेकिन प्राग भाव का प्राग भाव का प्रतियोगी कौन होता है, वो भी तो भाव अभाव है, पर ध्वंस जब तक नहीं हुआ घड़े में ध्वंस का भी तो प्राग भाव है, तभी तो ध्वंस पैदा होगा, जन्य तो सृष्टि आपने कहा है उसको, इसलिए कहते देखिए ध्वंसत्वं प्रागभावत्वं द्विविधं, एकम भावाभाव साधारण द्वितीयं च तद्व्यावृत्तम्, और दूसरा कैसा है भावाभाव से दोनों से रहित है, दोनों से रहित कैसे हो गया, इस ध्वंस जो होता है दोनों उभयात्मक है और प्रागभाव उभयात्मक नहीं हो सकता, न भाव रूपा है न अभाव रूपा रह जाता है, कैसे इसको समझिए, अब घड़े का आपने ध्वंस कर दिया तो क्या रहा टुकड़े, उन टुकड़ों में आप ध्वंस देख रहे हैं, घड़े ध्वंस कहाँ है कोई पूछेगा तो क्या बोलोगे आप, घड़े ध्वंस कहाँ है कपाल में, मैंने भाव में आप ध्वंस को देख रहे नहीं, ध्वंस क्या हो गया भावात्मक हो गया है ना, ध्वंस हो गया भावात्मक हुआ कपाल में जब आप देख रहे हैं, और प्राग भाव का ध्वंस हुआ, प्राग भाव का ध्वंस हुआ वो कहा देखोगे आप उस ध्वंस को, घड़े में कहां से देखेंगे, प्राग भाव कहां तो मिट्टी में था, उसका ध्वंस क्या हो गया घटात्मक हो गया, वो घटात्मक ही है ना, अधिकरण तो नहीं बनेगा वो, उस ध्वंस का अधिकरण कौन है, कोई नहीं है, अभाव ही मानना पड़ेगा। अतः ने कहा दिया ध्वंस भाव और अभाव उभयात्मक है, ध्वंस जो है भावात्मक भी है, मैंने कपाल आध्यात्मक में है और अभावात्मक,
इन प्रागभव हमेशा भावात्मक ही होगा। कि जब भी प्रागभव ध्वंस होता है वो क्या होगा, घट रूप ही होगा, भावात्मक ही बनेगा वो। इसलिए एक हमेशा भावात्मक होता है और दूसरा भाव अभाव उभयात्मक रहता है। ये ध्वंस को लेकर ध्वंस ध्वंसत्व प्रागभव द्विविधम एकम भाव अभाव साधारणम द्वितीय सद्यावृत्तंच तत्र प्रथमम अनियोगिता विशेष रूपम अखंडोपाधि रूपम। इसे पहला कौन लेंगे, हम अनियोगिता रूप ले लेंगे अथवा अखंडोपाधि रूप ले लेंगे। घटो ध्वस्त घट प्राग भावो ध्वस्त, घटो ध्वस्त घट प्राग, घटो ध्वस्त में क्या है, अनियोगी रूप घट हो गया और घट प्राग भाव में अखंडोपाधि मानना पड़ेगा। तो प्राग भाव तो कोई जाति नहीं हो सकती, अब कोई पदार्थ ही नहीं है तो जाति का से होना है। जब प्रति धर्म क्या होगा, अखंड उपाधि का घट प्राग भावत्व एक अखंड उपाधि है। घटो भविष्यति घट ध्वंसो भविष्यति इति प्रति साक्षिकम न निरुक्तिम अपेक्षित है, ऐसा प्रतीति ही इसका प्रमाण है, इसे अलग से कोई निरुक्ति करने की अपेक्षा नहीं है। अच्छा, अब लौटती है मूल में, नित्य संसर्ग भावोत्तम अत्यंता भावोत्तम, अत्यंत भाव का लक्षण कर रहे हैं। नित्य संसर्ग अभाव का नाम अत्यंत भाव होता है, नित्य संसर्ग अभाव का नाम अत्यंत भाव है। अर्थात नित्यत्व सति संसर्ग अभावत्तम अत्यंत भावोत्तम, नित्य होते हुए यह किंच संबंधावच्छिन्न जो अभाव होगा उसका नाम अत्यंत भाव होता है। नित्यत्व सति संसर्ग अभावत्मिति लक्षण, अत्र नित्यत्वम प्राग अभाव अप्रतिति सति ध्वंस प्रतितम, दोनों को जोड़ के लेना। नित्यत्व क्या है, प्राग अभाव अप्रतिति सति ध्वंस अप्रतितम, अर्थ जो है नित्यत्वम उभय विशिष्ट, दो अलग अलग लक्षण है, कहीं एक लगता है कहीं दूसरा लगता है, और यहाँ दोनों को जोड़ के ले लेना। अर्थात यह अत्यंत भाव न पैदा होता है न नष्ट होता है। जो प्रागभाव होता तो आपके प्रागभाव अप्रतियोगी कह देते, प्रागभाव अप्रतियोगी कह देते तो प्रागभावात्मक हो जाएगा वो, कि प्रागभाव का भी प्रागभाव होता नहीं है, इस ध्वंस का ध्वंस नहीं होता, प्रागभाव का भी प्रागभाव नहीं होता। इसलिए गाय में दोनों लेना पड़ता, ध्वंस प्रतिवित्व और प्रागव पर दोनों को विशिष्ट कर दो। संसर्ग भाव तंच अन्योन्य भाव भिन्न भावत्तम, और संसर्ग भाव का अर्थ वही लेना अन्योन्य भाव से भिन्न, इस अर्थ क्या निकलेगा, प्राग भाव अप्रतिवित्व सति ध्वंस अप्रतिवित्व सति अन्योन्य भाव भिन्नत्व सति संसर्ग भावत्तम अत्यंत भाव का लक्षण हो जाएगा, तीन विशेषण हो जाएगा। वे कह रहे हैं तथा च प्राग अभाव अप्रतिवित सति ध्वंस अप्रतिवित सति अन्योन्य भाव भिन्न सति अभावत्म, ये अत्यंत अभाव से लक्षणार्थ प्रयोजन। ध्वंस में अप्रतिव्याप्ति निवारण करने के लिए पहला विशेषण, प्राग में अतिव्याप्ति निवारण करने के लिए दूसरा, और अन्योन्य भाव में अतिव्याप्ति करने तीसरा विशेषण देना पड़ा, और चौथा इन सबका भिन्न सुधार रहेगा परमाणु आदि नित्य पदार्थों में, वो भी कैसे हैं, प्राग भाव का अप्रतियोगी है परमाणु, और ध्वंस भाव का भी अप्रतियोगी है, और अन्य भाव से भिन्न है। परमाणु वाले नित्य पदार्थ वाला संचालन जाएगा, उसे अतिव्याप्ति निवारण के क्या कहना पड़ेगा, अभावत्व अंत जो विशेष अंश देना जरूरी है। वही करें परमाणुवाद अतिव्याप्ति वारणाय विशेषत्व चौथा दल दिया, चतुर्थम दलम बोध्यम अत्रेण बोध्यम अत्यंत भावत्म द्विविधम, ये भी दो प्रकार का है, भावाभाव साधारण भी होता है और तद्व्यावृत प्रथम दो नास्ति इत्यादि प्रतिषिद्धम अनियोगिता विशेष रूपम अखंडोपद रूपम व न निरुक्तिम अपेक्षित है, द्वितीय तो निरुक्तिम अपेक्षित, दूसरे के लिए तो उभय व्यावृत जो होगा उसमें तो निरुक्ति करनी पड़ेगी, वर्णन करना पड़ेगा कैसे, तदेव निरुक्त नित्य संसर्ग भावत्मिति, उसी को बताया यहाँ पर नित्य
संसर्ग अभाव उत्पन्न करके लक्षण बनाया गया। अच्छा, अत इदम अनुसंधेय, इदम नीचे जाइए तीसरे पंक्ति, प्रतियोगितावच्छेद धर्म संसर्ग नानात्म अत्यंत अभाव बहुत प्रयोजकम। प्रतियोगितावच्छेद का संसर्ग अलग अलग होगा, हर एक प्रतियोगी का संबंध अपने अनियोगी के साथ अधिकरण के साथ अलग अलग होता है, कहीं सहयोग संबंध है, कहीं समवाय संबंध है, कहीं कोई संबंध है, भिन्न भिन्न होते जाएगा। अरे संसर्ग अनेक होने से अत्यंत अभाव भी अनेक होगा, अत्यंत अभाव बहुत प्रयोजकम। प्रतियोगितावच्छेद धर्म नानात्म अन्योन्य भाव नानात्म प्रयोजकम। इसे अत्यंत अभाव का प्रयोजक कौन है? दो चीज, एक तो प्रतियोगितावच्छेद धर्म के नानात्म अथवा प्रतियोगितावच्छेद के संसर्ग नानात्म, दोनों ही चीजें क्या है? धर्म और संसर्ग दोनों ही के नानात्म के कारण से अत्यंत भाव भी नाना हो जाता है। अन्योन्य भाव में संसर्ग तो है नहीं, संसर्ग तो एक ही है तादात्म्य संबंध, अतएव अन्योन्य भाव में प्रतियोगिता धर्म को लेकर के नानात्म होता है। ये कह रहे हैं प्रतियोगितावच्छेद धर्म संसर्ग नानात्म अत्यंत अभाव बहुत प्रयोजकम, और प्रतियोगितावच्छेद धर्म मात्र का नानात्व अन्योन्य भाव नानात्व का प्रयोजक होता है। अब लौटते वापस आए, अब अत्यंत अभाव का अनुभव कैसे होएगा हमें? यत्र तु भूतलादौ घटादिकम् अपसारितम् पुनरानीतं च, तत्र घटकालस्य संबंध अघटकत्वात् अत्यन्ताभावस्य नित्यत्वे अपि घटकाले न घट अत्यन्ताभाव बुद्धिः। मूल में यत्र तु भूतलादौ, थोड़ा वाक्य टेढ़ा मेढ़ा रखा हुआ है, इसको जान करके इन्होंने अन्वय में बताऊंगा पहले। यत्र तो भूतलादो घटाधिकम अपसारित पुनरानीत कॉमा डाल दो, एक नंबर, तत्र दो नंबर देना इस पे। अब नीचे ला जाओ अत्यंताभाव से तीन, नित्यत्वे भी चार, घटकाले पांच, न छ, घट अत्यंताभाव बुद्धि सात, अब ऊपर जाइए घटकाल से आठ, और संबंध अघटकत्वाद इन्नो, इस तरह से अन्वय करना है तब समझ में आएगा। आप देखिए पूरा अन्वय करके, यत्र तो भूतलादो घटादिकम अपसारितम् पुनरानीतं च, तत्र अत्यन्ताभावस्य नित्यत्वेऽपि घटकाले न घट अत्यन्ताभाव बुद्धिः, घटकालस्य संबंध अघटकत्वात्, ऐसा वाक्यान्वय होता है। अर्थ समझो, यत्र भूत यत्र तो भूतला, जिन भूतलादि अधिकरण में घटादियों को आपने हटाया, मैंने पहले थे उनको हटा दिया और फिर ले आए पुनरानित, ऐसे में तत्र उन भूतलादियों में अत्यंत अभाव का नित्य होने पर भी जब आपने हटा दिया तो अत्यंत अभाव हो गया ना। वहां पर जब आप हटाते हो घट का अत्यंत अभाव हो गया, और घट अत्यंत आपने नित्य कह दिया, जब नित्य भी है घट का लाने के बाद, घट का लाने के बाद भी अभाव ज्ञान होना चाहिए ना, जो नित्य नित्य है आप कह रहे हो, जब वो नित्य है इसका मतलब क्या हुआ? घट काल में भी घट अत्यंत अभाव का ज्ञान होना चाहिए था, फिर क्यों नहीं होता? कोई समझा रहे हैं कि अत्यंत अभाव से नित्यत्व अपनी घटकाले, घट के लाने के बाद घट अत्यंत बुद्धि न घट अत्यंत अभाव बुद्धि, घट के अत्यंत बुद्धि नहीं होती है, होना चाहिए, क्यों नहीं होगी? सब कह रहे हैं घटकाल से संबंध अघटकत्व, यद कालावच्छिन्न समय में आपने घट को ला रखा है वह अभाव का विशेषण भूता संबंध कोटि के अंतर्गत नहीं है। काल जो है अत्यंत अभाव के संबंध कोटि में नहीं लिया गया, माने एतद् कालावच्छिन्न ऐसा नहीं कहेंगे,
जिस काल से वो घट का चिंता हमने देखा उस काल में इसका भाव है और घट काल में घटा चिंता भाव नहीं है, ऐसी बात नहीं कर। ये काल को संबंध का विशेषण बनाएंगे तभी समस्या थी, और इसलिए हमने संबंध कोटि में काल को जोड़ा ही नहीं। क्यों नहीं जोड़ा, कैसे, इसकी व्यवस्था कल देखेंगे।